नमस्ते दोस्तों, आज मैं आ गया हूँ हरिद्वार हर की पौड़ी पे गंगा माँ का दर्शन लेने। एनर्जी फील हो रही है, बहुत लोग स्नान कर रहे हैं, मंत्र गुनगुना रहे हैं और मैं भी रेडी हूँ स्पिरिचुअल ब्लॉग बबलू स्टाइल। पहली बार गंगा स्नान कर रहा हूँ। थोड़ा ठंडा है पानी, पर दिल को सुकून मिल रहा है। ये मोमेंट, ये हरिद्वार का शाम का आरती, क्या बताऊं दोस्तों, दिल भर गया। ऐसे मोमेंट्स लाइफ में एक बार ही आते हैं बस। बाबा जी, शांति कैसे मिलती है? बेटा, जब तुम खुद से मिल जाते हो तभी असली शांति मिलती है।